दोस्तों ये हमारा स्टेबलाइजर ज़्यादा आउटपुट कर रहा था। जैसे इसके स्टेप थे ये पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, ये तीसरे पे 300 पे जा रहा था। अभी वापस आ रहा है, अभी देखो और वापस आ गया, अब देखो और वापस आ गया। तो ये 300 पे जा रहा था, अब ये बिल्कुल ओके है। हमने इसकी ये सभी रिले जो हैं ये चेंज कर दी। ठीक है, सो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ।